हेलो, नमस्कार मेरे होमगार्ड वाले जितने भी साथी हैं, ठीक है? जिन्होंने जिनकी रेस है और जो रेस की तैयारी अच्छे से कर रहे हैं और कांस्टेबल वालों की रेस भी अच्छी चल रही होगी, ठीक है? क्योंकि उनको भी ज़्यादा समय नहीं लगेगा। जैसे ही कांस्टेबल होमगार्ड की सॉरी रेस पूरी होगी, वैसे ही कांस्टेबल वालों को भी यहाँ पे नंबर लग जाएगा। तो उन सब के लिए यहाँ पे आपको बता दूँ कि आपको अपनी तैयारी अच्छे से रखनी है। वो एडमिट कार्ड जो है वो आपके कभी भी किसी समय जारी हो सकते हैं होमगार्ड वालों के। 27-28 तारीख बताई जा रही है आज या कल के किसी भी मौके पर आपके एडमिट कार्ड आ सकते हैं या फिर 31 तारीख तक अगर कल 1-2 दिन में नहीं आते तो फिर 31 तारीख के बाद किसी भी समय आ जाएँगे। बिकॉज़ 31 तक आपका ड्यूपीएससी चल रहा है जो कांस्टेबल वाले हैं उनका, ठीक है? उसके बाद 8 सितंबर से आपकी रनिंग शुरू होने वाली है। और मैंने ये चीज़ बताई थी पहले ही कि जितने भी लोग हैं वो अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे और मैं भी ग्राउंड में जाती हूँ तो मैंने देखा है बहुत सी लड़कियाँ जो है वो अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हैं और ज़्यादातर ऑलमोस्ट एक आध लड़की को छोड़ दे तो ऑलमोस्ट सभी लड़कियों की रनिंग यहाँ पे आ रही है कंप्लीटली, ठीक है? तो वही सारी चीज़ें हैं कि वो काफ़ी अच्छा समय मिल चुका है बच्चों को और यहाँ पे उन्होंने प्रिपरेशन भी अपनी अच्छे से कर ली है। बाकी जिनका भी पेन वगैरह है आपको थोड़ा ध्यान रखना है, बारिश का समय है, कच्चे ग्राउंड पे रनिंग वगैरह ना करें, जिससे पैर वगैरह आपका ना फिसले, ठीक है? पैर वगैरह को अपना ध्यान में रखना है, कोई चोट ना लगने पाए जिससे आपको किसी प्रकार की कोई समस्या हो। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है और साथ ही साथ बता दें कि आपको रोड रनिंग ज़्यादा नहीं करनी है बिकॉज़ रोड रनिंग करने पे क्या होता है आपको मस्कुलर पेन हो सकता है, आपको शिन पेन वगैरह हो सकता है जिससे आपको जो है काफ़ी समस्याएँ हो सकती हैं। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बाकी मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि आपका जो इस समय जैसे आपके थंबनेल में देखा होगा कि किस-किस ज़िलों में आपकी यहाँ पे रनिंग होने वाली है, ठीक है? जो होमगार्ड वालों की है। तो लगभग जो रनिंग है वो आपकी 17 डिस्ट्रिक्ट्स में होने वाली है। सॉरी 14 से 15 डिस्ट्रिक्ट्स में ये है जो आपकी रनिंग है वो होगी, ठीक है? और वो कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो मैं आपको बताने वाली हूँ यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले हम बात करें तो सबसे पहले लखनऊ में जो 35वीं बटालियन है, ठीक है? 35 बटालियन ग्राउंड जो है वहाँ पे रनिंग आपकी होगी। मेरठ में आपकी 6ठी बटालियन ग्राउंड है, ठीक है? और यहीं पे 44वीं बटालियन ग्राउंड भी है। प्रयागराज में आपकी 4थी बटालियन पीएससी बटालियन ग्राउंड है। मुरादाबाद में आपकी पीएससी ट्रेनिंग और कॉलेज है, ठीक है? कॉलेज बटालियन ग्राउंड भी है, ठीक है? साथ ही साथ बरेली में बटालियन ग्राउंड है। आपका सीतापुर है, यहाँ पे भी आपका क्या है बटालियन ग्राउंड में आपकी रनिंग होगी। बाराबंकी में 10वीं पीएससी बटालियन ग्राउंड है। गोरखपुर में महिला पीएससी और जो है आपकी बटालियन ग्राउंड दोनों हैं। यहाँ पे कानपुर, अलीगढ़, झांसी, गोंडा, आजमगढ़, मिर्जापुर, सोनभद्र, ठीक है? तो यहाँ पे आपकी रनिंग होनी है। ये लगभग 14 आपके डिस्ट्रिक्ट्स हैं, यहाँ पे आपकी रनिंग कराई जानी है। तो आपको यहाँ पे बिल्कुल जो है अपना तैयार रहना है कि आस-पास जैसे मान लीजिए अगर जैसे कासगंज है, कासगंज जिस डिस्ट्रिक्ट में कोई भी यहाँ पे पीएससी ग्राउंड नहीं है, तो उसके लिए आपका बरेली रनिंग होगी, ये आस-पास के ही डिस्ट्रिक्ट्स में करा ली जाती है। तो ये आपको जो है थोड़ा ध्यान में रखना है, वो आपकी जो एडमिट कार्ड आएगा उसमें आपको बता दिया जाएगा। एडमिट कार्ड जब आएगा तो आपको ग्राउंड में लेकर के क्या जाना है, तो देखिए सबसे पहले बात करूँ तो आपका एडमिट कार्ड जो कि आपका नया आएगा, आपको पुराने एडमिट कार्ड से कोई लेना-देना नहीं है। नया एडमिट कार्ड आएगा, साथ ही साथ आपको उसके साथ एक फ़ोटो आप चाहें तो ले जा सकते हैं, 1 से 2 फ़ोटो ले जाइएगा और आपका आधार कार्ड आपको लेकर के जाना है ओरिजिनल वाला, ठीक है? तो ये सब कुछ चीज़ें जो है वो लेकर के जानी है। बाकी जब एडमिट कार्ड आएगा तो मैं बता दूँगी कौन-कौन सी चीज़ें ऐसा तो नहीं है कुछ बदलाव किए गए हैं, कुछ नई चीज़ें बता दी गई हैं तो वो आपको लेकर के जानी है, ठीक है? बाकी अभी क्या है आपने देखा होगा न्यूज़ आई है जो कि कल बहुत जो है दुखद जो है घटना हम सबको देखने को मिली है और ये काफ़ी बड़ी त्रासदी है। जैसे कि तिब्बत में जो है एक ग्लेशियर के फटने से जो है अचानक बाढ़ आ गई थी और इसका अलर्ट जो है वो चाइना ने बहुत लेट दिया। इसकी वजह से हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा समस्याएँ हुई। तो नेपाल बॉर्डर जो तिब्बत नेपाल बॉर्डर होता है, ठीक है? वहाँ पर जो है भारी तबाही देखने को मिली है और इसकी वजह से क्या हो रहा है अब ये पानी जो है वो यूपी और बिहार की ओर बढ़ रहा है बहुत तेज़ी से। जैसे हम सबको पता है बिहार का जो सोक है वो कोसी नदी है, कोसी नदी में ही ये चीज़ आई हुई है जिसको हम वहाँ पर जो है भोटे कोशी बोलते हैं नेपाल के अंदर। तो भयंकर जो है तबाही के आपको यहाँ पे मंज़र जो है देखने को मिल रहे होंगे सोशल मीडिया के थ्रू और मैंने भी इसको देखा है, ये काफ़ी ज़्यादा डिस्गस्टिंग काफ़ी परेशान करने वाले दृश्य हैं और ये चीज़ आपने भी देखी होगी और इसकी वजह से मुझे लग रहा है कि हमारी रनिंग पर थोड़ा-सा असर पड़ सकता है होमगार्ड वालों की। जैसे यूपी में कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं जैसे कि आपका बहराइच हो गया, ठीक है? श्रावस्ती हो गया, लखनऊ हो गया, जो नदियों किनारे बसे हुए हैं, 3 से 4 नदियाँ जो हैं वो यहाँ पे इनमें जलस्तर एकदम से बढ़ेगा। इसमें मुख्यतः आपकी जो है गंगा और गंडक नदी है, ठीक है? कोसी नदी आपकी जो बिहार की तरफ निकल जाती है, ठीक है? और आपकी सरयू नदी हो सकती है, तो इन नदियों में बहुत तेज़ी से जो है पानी का फ्लो बढ़ेगा और आस-पास के इलाके यहाँ पे बाढ़ग्रस्त हो सकते हैं, ऐसी संभावना जताई जा रही है। तो इसमें हाई अलर्ट पे कर दिया गया है यूपी और बिहार को और बहुत सारी तैयारियाँ यहाँ पे कर ली गई हैं क्योंकि पानी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। तो इसको देखते हुए गवर्नमेंट अपना काम कर रही है। फिलहाल हमें ये चीज़ हो सकता है कि जो गोरखपुर है, ठीक है? वो भी हाई अलर्ट पे है।
और क्योंकि गंगा नदी में भी पानी बहुत तेज़ी से जो है उसका जलभराव हो सकता है और आस-पास के इलाके जो हैं यहाँ पे जलमग्न हो सकते हैं। तो मैं ये चीज़ बोल रही हूँ कि हो सकता है इसका असर हमारी रनिंग पर पड़े, तो आस-पास के मतलब उन बच्चों की रनिंग कहीं दूसरे डिस्ट्रिक्ट में करा ली जाए या उनको समय भी मिले। और क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है अगर बाढ़ग्रस्त होंगे तो वहाँ के बच्चे कैसे बाहर आएँगे? कैसे जो है मतलब अपने जो अगर उनके किसी अदर डिस्ट्रिक्ट में पड़ा होगा तो वहाँ पे होगा। फिलहाल उम्मीद यही करते हैं कि बाढ़ से कुछ भी प्रभावित ना हो, ठीक है? पानी बहुत कंट्रोल कर लिया जाए और सारे पहले से ही जो है सारे चीज़ें कर ली जाएँ क्योंकि एक कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर आता है तो उसके साथ में बहुत सारी तबाही आती है और जो कि बहुत ज़्यादा नुकसानदायक रहती है हम सबके लिए। तो बस मैं यही प्रे करती हूँ, आप सबको भी प्रे करना चाहिए कि भई जल्द से जल्द ये चीज़ें जो है वो नेचुरल डिज़ास्टर है ये जल्दी से जल्द जो है काबू में कर लिया जाए इसको और कैसे भी करके डैम्स वगैरह जो भी हैं, फिलहाल पानी इतना तेज़ है आप सबने देखा होगा डैम्स वगैरह जो है वो काम नहीं कर रहे हैं इसमें और फिर भी पानी का जो बहाव है वो धीरे-धीरे करके जो है वो लेवल पे आएगा, कम होता जाएगा तो उसके हिसाब से हम इस पे अरेंजमेंट कर सकते हैं, गवर्नमेंट इस पे काम कर रही है, ठीक है। अभी क्या है जो मैं न्यूज़ थी, जो मुझे संभावना है वो मैंने आपको बता दी है। बाकी अपनी रनिंग अच्छे से करते रहिए, ठीक है, अपनी रनिंग पूरी रखिए और इंजरी से बचिए। बाकी जितने भी लोग जिनको पेन वगैरह हो रहा है वो अपना सिनपेन वगैरह की दवा मेडिसिन वगैरह ले लीजिए, ठीक है। और बाकी चीज़ें अपने अच्छे से करिए और बाकी कोई इश्यू आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और ठीक है। बाकी मैं सारे सबका जवाब भी देती हूँ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीक, तब तक के लिए जय हिंद, बाय-बाय।